फिर से एक नई वीडियो लेकर आप लोगों के लिए आऊँ। ये होंडा की ईओन गाड़ी हमारे पास आई है और हम आपको इसमें दिखाने वाले हैं होंडा ईओन का फ्यूज़ बॉक्स कहाँ पर है। तो देख सकते हैं आप, ये होंडा का ईओन जो गाड़ी है उसका फ्यूज़ बॉक्स यहाँ पर कंपनी ने दिया है। कभी भी आपकी गाड़ी का कोई भी फ्यूज़ रास्ते में अगर शॉर्ट हो जाए तो उसको कैसे रिपेयर करें। आप देख सकते हैं जो फ्यूज़ है ये न्यू फ्यूज़ है और इसको आप कैसे रिपेयर करेंगे तो देख सकते हैं इस वीडियो में। एक तार आप ले सकते हैं, बारीक तार, और इसमें ऐसे जॉइंट करके उस फ्यूज़ को वापस उसी जगह फिटेड कर दें, आपकी प्रॉब्लम दूर हो